तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Realme 8 फ़ोन के साउंड प्रॉब्लम को ख़त्म कर सकते हैं। यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं, इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है, इसको ऑन कर देंगे तो आपका Realme 8 का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। ऐसे और दो इम्पोर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताऊँगा, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपको कहाँ पर मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप Realme 8 का फ़ोन यूज करते होंगे तो आपको आना अपन फ़ोन के सेटिंग में। देन यहाँ पर सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा, आपको सर्च करना है मोनो ऑडियो। यह सेटिंग बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपके फ़ोन में। यहाँ पर आने बाद आपका Realme 8 फ़ोन में मोनो ऑडियो सेटिंग बंद होता है, तो इस सेटिंग को ऑन कर देना। इस सेटिंग को ऑन करने से आपका साउंड बहुत ही बूस्ट हो जाता है, तो इस सेटिंग को आपको डेफिनेटली कर देना। फर्स्ट सेटिंग करने के बाद आपको बैक आना है। यहाँ पर बैक आने बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है कि ऑप्शन मिलेगा, आपको सर्च करना है डेवलपर ऑप्शन। अब आपको इस पर क्लिक कर देना है। यदि आपको डेवलपर ऑप्शन नहीं इनेबल करने आता है तो अबाउट फ़ोन में जाने के बाद बेस बैंड कर्नल पर क्लिक करना है। उसके बाद बिल नंबर दिखाई देगा, उस पर 7 बार क्लिक करेंगे, डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। अब आपको नीचे आना, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आने के बाद आपको एक सेटिंग दिखाई दे रहा होगा, इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग होता है, यह सेटिंग ऑफ होता है तो इसको ऑन कर देना। इसको ऑन करते ही आपका स्पीकर फटा हो चाहे बिल्कुल साउंड नहीं आ रहा होगा, ठीक हो जाएगा। तो यह सेटिंग आपको कर देना है। यह दो सेटिंग करने के बाद चलिए तीसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बता देता हूँ। अब आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन दिखेगा, अब आपको इस पर क्लिक करना। यहाँ पर आने के बाद मीडिया भी स्लो हो जाता है, यहाँ पर आपको मीडिया को फुल कर देना। इसको फुल करने से भी आपका आवाज़ बढ़ जाता है। तो ये 3 इंपॉर्टेंट सेटिंग करना है, उसके बाद आपका Realme 8 का साउंड प्रॉब्लम हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करेगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।